जब लोहे की कोई चीज़ टूट जाती है तो उसे जोड़ने के लिए वेल्डिंग की जाती है। और वेल्डिंग करते समय आपने सुना होगा कि वेल्डिंग मत देखो वरना आँख खराब हो जाएगी। तो क्या आपने कभी ये सोचा कि आखिर क्या सच में वेल्डिंग देखने से आँख खराब हो जाती है? तो देखिए, वेल्डिंग की जो आर्क होती है वो काफ़ी ब्राइट होती है और इसकी इतनी ज़्यादा ब्राइटनेस होने की वजह से ही हमारी आंखें खराब होती हैं। और इसीलिए वेल्डिंग करने वाले भैया होते हैं इस ब्राइटनेस से बचने के लिए ही अपनी आंखों के आगे प्रोटेक्शन का यूज करते हैं। बट आपको बता दें कि ज़्यादा बड़ा खतरा ये ब्राइटनेस नहीं है, बल्कि वेल्डिंग आर्ट से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट ए, अल्ट्रावायलेट बी और अल्ट्रावायलेट सी रेयर्स होती हैं, जो हमें दिखाई भी नहीं देती और हमारी आंखों में पेनिट्रेट करके खराब कर देती हैं।